एक खूबसूरत जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव था। इस गांव के पास एक हरा भरा दरख्त खड़ा था, जिस पर एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी। इस चिड़िया का नाम चुनू था। चुनू बहुत मेहनती, ईमानदार और खुशदिल थी। चुनू हर रोज सुबह सवेरे उठती, आसमान में उड़ती और अपने लिए दाना तलाश करती। वो जितना दाना खाती, इतना ही अपने घोंसले में भी जमा कर लेती। वो हमेशा सोचती थी कि अगर कभी मुश्किल वक्त आया तो मेरे पास कुछ न कुछ होगा। इसी दरख्त पर एक कौवा भी रहता था, जिसका नाम कालो था। कालो बहुत सुस्त और लालची था। वो कभी खुद मेहनत नहीं करता था, बल्कि दूसरों का खाना छीनने की कोशिश करता था। एक दिन कालो ने देखा कि चुनू अपने घोंसले में बहुत सा दाना जमा कर रही है। उसके मुंह में पानी आ गया। उसने सोचा, ये चिड़िया कितनी बेवकूफ है। इतनी मेहनत कर रही है और मैं आराम से उसका सारा दाना खा लूंगा। अगले दिन जब चनू दाना लेने गई, तो कालो उसके घोंसले में घुस गया और कुछ दाना खा गया। जब चनू वापस आई तो उसने देखा कि उसका दाना कम हो गया है। उसे थोड़ा दुख हुआ, मगर उसने कुछ नहीं कहा। चुनू ने सोचा, शायद मैंने गलती से कम दाना जमा किया होगा। लेकिन यह सिलसिला रोज चलने लगा। कालो रोज आता और चुनू का दाना खा जाता। चुनू को अब शक होने लगा था। एक दिन उसने फैसला किया कि वो सच का पता लगाएगी। अगले दिन चुनू ने दाना जमा किया और अपने घोंसले के करीब एक शाख पर छिपकर बैठ गई। थोड़ी देर बाद कालो आया और चुपके से घोंसले में दाखिल हो गया। चुनू ने यह सब देख लिया। वो फौरन नीचे आई और बोली, कालो, तुम ये क्या कर रहे हो? ये मेरा दाना है। कालो थोड़ा घबरा गया, मगर फिर हंसते हुए बोला, अरे चुनू, जंगल में सब कुछ सबका होता है। तुम्हें इतना लालच नहीं करना चाहिए। चिनू ने निर्मी से कहा, मैं लालच नहीं कर रही, मैं सिर्फ अपनी मेहनत का फल बचा रही हूं। अगर तुम्हें दाना चाहिए तो तुम भी मेहनत करो। कालो ने मुन्हा बनाकर कहा, मुझे मेहनत पसंद नहीं, तुम ही मेरे लिए काफी हो। ये सुनकर चुनू को बहुत दुख हुआ, मगर उसने सब्र किया। चंद दिन बाद मौसम बदलने लगा। आसमान पर काले बादल छा गए और बारिश शुरू हो गई। बारिश कई दिनों तक जारी रही। अब दाना तलाश करना मुश्किल हो गया था। चुन्नू ने अपने जुमा किए हुए दाने से आराम से खाना शुरू किया। वो खुश थी कि उसने मेहनत की थी। इधर कालो भूखा रहने लगा। वो इधर उधर भटकता रहा, मगर उसे कहीं दाना न मिला। आखिरकार वो बहुत कमजोर हो गया। एक दिन कालो चुनू के पास आया और कमजोर आवाज में बोला, चुनू, मुझे बहुत भूख लगी है। क्या तुम मुझे थोड़ा सा दाना दे सकती हो? चुनू ने उसे देखा। उसे याद आया कि कालो ने उसके साथ किया किया था, मगर फिर भी उसके दिल में रहम आ गया। चुनू ने कहा, कालो, तुमने मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं किया, मगर मैं तुम्हें भूखा नहीं देख सकती। ये कहकर चुनू ने अपने दाने में से कुछ कालो को दे दिया। कालो ने हैरत से पूछा, तुम मुझे दाना क्यों दे रही हो? मैंने तो तुम्हारा दाना चोरी किया था। चुनू ने मुस्कुराकर जवाब दिया, क्योंकि मैं तुम जैसी नहीं हूं। मैं ईमानदार हूं और दूसरों की मदद करना जानती हूं। ये सुनकर कालो को बहुत शर्मिंदगी हुई। उसकी आंखों में आंसू आ गए। कालो ने कहा, चुनो, मुझे माफ कर दो। मैंने बहुत गलती की। अब मैं भी मेहनत करूंगा और कभी किसी का हक नहीं छीनूंगा। चुनू ने खुश होकर कहा, अगर तुम वाकई बदलना चाहते हो तो यह सबसे अच्छी बात है। मैं तुम्हारी मदद करूंगी। बारिश खत्म होने के बाद चन्नू ने कालू को सिखाया कि दाना कैसे तलाश किया जाता है, कैसे मेहनत की जाती है और कैसे ईमानदारी से जिया जाता है। कालू ने दिल लगाकर मेहनत शुरू की। शुरू में उसे मुश्किल हुई, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो सीख गया। चंद हफ्तों बाद कालू भी दाना जमा करने लगा। अब वो किसी का हक नहीं छीनता था, बल्कि खुद कमाता था। एक दिन कालू ने चन्नू से कहा, चुनो, तुमने मेरी जिंदगी बदल दी। अगर तुम मुझे दाना न देती और मुआफ न करती तो शायद मैं आज भी लालची और सस्त होता। चन्नू ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती और नीकी हमेशा दिलों को बदल देती है। अब दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे। वो मिलकर दाना जमा करते, एक दूसरे की मदद करते और खुशी खुशी रहते। सबक मेहनत, ईमानदारी और दूसरों की मदद करने से जिंदगी खूबसूरत बनती है। लालच और सुस्ती हमेशा नुकसान देती है।